बहुत बार हम सुनते हैं कि पेशेंट अच्छा सोया था, एज भी ज़्यादा नहीं थी, 35-36 ईयर ओल्ड था, कोई बीमारी नहीं थी, बट अचानक से रात को सोया, सुबह उठा नहीं, हार्ट अटैक आ गया होगा। Hello, my name is Dr. Neeraj Agarwal. So today we will talk about snoring and obstructive sleep apnea syndrome. So basically what is snoring? Snoring का मतलब है खराटे लेना, जो रेगुलरली मोस्टली बहुत से पेशेंट्स को आते हैं, बट वो ये सोचते हैं स्नोरिंग तो नॉर्मल है, उससे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्नोरिंग आना तो अच्छी बात है या कोई बात नहीं है, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बट आज हम आपको बताने वाले हैं स्नोरिंग से होने वाली बहुत सारी बीमारियां, जो कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक भी हो सकती है, ड्रेडफुल भी हो सकती है। तो पहले हम बात करेंगे स्नोरिंग से स्नोरिंग के कारण क्या क्या हैं। तो स्नोरिंग का सबसे पहला कारण होता है कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन इन द नेज़ल एयरवे और द एयरवे बिहाइंड द टंग और बिहाइंड द पैलेट। इन तीन एरिया में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन होगा, इसकी वजह से स्नोरिंग होता है। ऑब्स्ट्रक्शन मीन्स व्हाट? हम जब लेटे हुए हैं तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी पीछे जाती हैं। पीछे जाने की वजह से नॉर्मल इंसान में जिसको स्नोरिंग नहीं होती है वो बहुत कम जाती है और स्पेस बराबर होता है, अच्छा खासा स्पेस होता है हवा के फ्लो होने के लिए, इनफ्लो एंड आउटफ्लो होने के लिए। बट जिन पेशेंट को स्नोरिंग होती है उनमें वो स्पेस बहुत नैरो होता है। नैरो होने की वजह से पेशेंट की आवाज़ आती है। तो दिस इज़ कॉल्ड एज स्नोरिंग। रीजंस क्या क्या हैं? वन इज़ नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन। नेज़ल ऑब्स्ट्रक्शन किसी भी वजह से हो सकता है, जैसे कि डेविएटेड नेज़ल सेप्टम, साइनसाइटिस, और बिकॉज ऑफ द एडिनॉइड एनलार्जमेंट। अगर बच्चों में है तो एडिनॉइड एनलार्जमेंट की वजह से हो सकता है, टॉन्सिल एनलार्जमेंट की वजह से हो सकता है, बल्कि टॉन्सिल्स होते हैं उनकी वजह से हो सकता है। दिस uvula गेट एनलार्ज एंड इट गेट्स बिग। पीछे का स्पेस कम हो जाता है, रेट्रोवेलर स्पेस कम होने की वजह से हो सकते हैं। एंड फोर्थ इज़ द टंग गेट बल्की। टंग बल्की होने की वजह से इसके पीछे का स्पेस कम हो जाता है। एंड अनदर कॉज ऑफ स्नोरिंग इज़ ओबेसिटी। ओबेसिटी कैन लीड टू स्नोरिंग, स्नोरिंग कैन लीड टू ओबेसिटी। सो दिस इज़ हाउ इट गोज़। सो इससे होने वाली बीमारियाँ क्या क्या हैं? जब किसी पेशेंट को स्नोरिंग होती है तो उसकी बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। से अगर मेरा ऑक्सीजन लेवल सोने के टाइम पे 95% रहता है, 96% रहता है, इन स्नोरिंग पेशेंट इट कैन गो अप टू 40% ऑल्सो। तो सोने के टाइम पे अचानक से पेशेंट करके उठ जाता है। कई बार आपने ऑब्जर्व किया होगा अपने घर में, अपने अड़ोस पड़ोस में किसी को, या फिर की स्नोरिंग इतनी तेज़ होती है कि दूसरे रूम तक आवाज़ जाती है, तो वो अचानक से उठ जाता है। उठता इसीलिए क्योंकि उसकी बॉडी का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है एंड ही इज़ थ्राइविंग फॉर द ऑक्सीजन। तो जब वो ऑक्सीजन लेवल कम होता है, इट गिव्स प्रेशर टू द हार्ट, लीडिंग टू हार्ट डिजीजेस। बहुत बार हम सुनते हैं कि पेशेंट अच्छा सोया था, एज भी ज़्यादा नहीं थी, 35-36 ईयर ओल्ड था, कोई बीमारी नहीं थी, बट अचानक से रात को सोया, सुबह उठा नहीं, हार्ट अटैक आ गया होगा। बट उसके पीछे का कारण बहुत से पेशेंट्स में स्नोरिंग होता है, दैट मीन्स ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम होता है, जिसको हम नेग्लेक्ट करते हैं और उसकी वजह से हार्ट डिजीज़ होती हैं, हाइपरटेंशन होता है, ओबेसिटी होती है। सो द ट्रीटमेंट इज़, फर्स्ट इज़ वेट रिडक्शन, सेकेंड इज़ अवॉइड स्लीपिंग पिल, थर्ड इज़ ऑलवेज स्लीप ऑन वन साइड, नेवर स्लीप ऑन द बैक, एंड द फोर्थ इज़ वी कैन यूज़ अ मेडिकल डिवाइस which is called as CPAP, that is continuous positive airway pressure. What we do in this is एक मास्क लगाते हैं और एक मशीन के थ्रू पॉजिटिव एयरवे प्रेशर मिलता है थ्रू नोज़ और थ्रू माउथ। वो पेशेंट के नोज़ और माउथ के थ्रू एयरवे पॉजिटिव प्रेशर के साथ भेजता है, जिससे कि ये जो गैप था, जो कम था, वो भर जाता है और पेशेंट ईजिली सो पाता है। सो कमिंग टू द सेकेंड ट्रीटमेंट, दैट इज़ द सर्जिकल ट्रीटमेंट। अगर पेशेंट इज़ नॉट एबल टू रिड्यूस द वेट एंड द स्नोरिंग इज़ नॉट एबल टू रिड्यूस्ड इवन आफ्टर डूइंग वेट रिडक्शन, देन पेशेंट हैव टू गो फॉर द सर्जरी। सर्जिकल ट्रीटमेंट में क्या होता है, जो भी कोज होता है उसको रूल आउट करना होता है। जैसे कि अगर डेविएटेड नेज़ल सेप्टम है तो सेप्टोप्लास्टी होती है, साइनसाइटिस है तो साइनस सर्जरीज होती हैं, एडिनॉइड एनलार्जमेंट है तो एडिनॉइडेक्टोमी होता है, टॉन्सिल एनलार्जमेंट है तो टॉन्सिलेक्टोमी होता है, और ऐसे ही अगर बेस ऑफ द टंग इज इंक्रीज एंड बेस ऑफ टंग रिडक्शन होता है, और उबुला अगर एनलार्ज होता है तो उबुलोप्लास्टी होता है। तो दिस इज़ हाउ द सर्जरीज गोज ऑन, एंड देयर आर मल्टीपल अदर सर्जरीज एज वेल विच रिक्वायर्ड अकॉर्डिंग टू द पेशेंट।
दिस इज़ ऑल अबाउट ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया सिंड्रोम। सब्सक्राइब कीजिए प्रिस्टीन केयर चैनल को और बेल आइकन दबाकर इंडिया के एक्सपर्ट डॉक्टर्स से पाएं हेल्थ और सर्जरी से रिलेटेड सभी जानकारी। Book your surgery appointment on pristinecare.com. Pristine Care.